टाइगर। टाइगर को हिंदी में बोलते हैं बाघ। ये हमारा नेशनल एनिमल भी है। हाँ, ये बहुत तेज दौड़ता है। ये जंगल में रहता है। ये आवाज कैसे निकालता है? गुलू गुलू गुलू। ऐसे नहीं निकालता है वो आवाज, वो निकालते नेक्स्ट एनिमल है गेंडा। गेंडा को लाओ। गेंडा। गेंडा को इंग्लिश में बोलते हैं राइनो। इसका एक बड़ी सी सूंड होती है, उससे वो सारे जानवरों को मार देता है। ये बहुत मोटा होता है और थोड़ा आलसी भी होता है। ये पानी के अंदर भी रहता है और पानी के बाहर भी रहता है। इसको बोलते हैं हम राइनो और हिंदी में बोलते हैं इसे गेंडा।